तो चलिए अब दिखाती हूँ कि ये कैसे सिक्योरिटी के जो भी इक्विपमेंट्स है कैसे वर्क करेंगे। मेरे हाथ में रिमोट है, मैं सिर्फ ऐसे डोर को ओपन करूंगी और आपको पता चल जाएगा वो कैसे वर्क कर रहा है। तो जैसे इससे पता चल जाएगा कि जो भी कुछ इंसिडेंट हुआ, देखिए कॉल भी आ गया सिक्योरिटी अलर्ट से। आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल अपनी मार्केट में। मैं आज आपको लेकर आई हूँ भीलवाड़ा राजस्थान में और बहुत ही यूनिक कंटेंट के साथ लेकर आई हूँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ जैसे कि हर जगह कोई भी अगर छोटा बिजनेस है या घर है या कुछ भी है तो सेफ्टी बहुत मैटर करती है, क्योंकि अगर आपके पास सेफ्टी नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है तो वो पूरा आपका घर हो या बिजनेस हो वो बर्बाद हो जाता है। तो उसका क्या सोल्यूशन है, कैसे आप डील कर सकते हैं, कैसे आप सेफ्टी प्रोडक्ट अपने घर मंगा सकते हैं या उनमें डीलर बन सकते हैं, वो सब इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो मैं आपको उसी फर्म के पास लेकर आई हूँ जो इन चीजों में डील करते हैं। तो चलिए मैं मिलवाती हूँ आपको फर्म के ओनर से। हेलो सर। हेलो मैम। सर आपका नाम? मैम मेरा नाम संजय शर्मा। संजय शर्मा। सर आप बताइए आप किन चीजों में डील करते हैं? मैम हम लोग जो डील करते हैं, हम लोग मैन्युफैक्चर है जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट होते हैं सिक्योरिटी वाले होम हो गया, ऑफिस हो गया, फैक्ट्रीज हो गया, वेयर हाउस हो गया, उनकी सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए हम लोग पूरा किट बना के हम ऑल ओवर इंडिया में डीलर्स को हम लोग क्वांटिटी में देते हैं। जी सर वन पीस वगैरह? जी अगर आप वन पीस भी मंगाना चाहे तो भी मंगाए। रीजन ये है कि आज हर घर के अंदर बहुत सिक्योरिटी सिस्टम है। जैसे मान लीजिए घर में आग लग गई, ऑफिस में आग, अगर आप ऑफिस से बाहर गए, आपने बहुत सारे कांड देखे, जैसे भी आपने गुजरात का देखा, सूरत का कांड देखा। एग्जैक्टली अगर वहां छोटा सा कम इन्वेस्टमेंट होता है, उस कम इन्वेस्टमेंट से आप काफी बड़ी रिस्क को रोक सकते हैं। जी क्योंकि ये तो मेन ही हो गया, जैसे अभी मैंने स्टार्टिंग में बता दिया, जब सिक्योरिटी नहीं है तो फायदा ही नहीं उस बिजनेस का या घर का। और आजकल जैसे घरों में क्या होता है, जैसे सीसीटीवी हमने सुना है, अभी तक वही मेन है सर, सिक्योरिटी में सीसीटीवी ही होता है कि जो भी कोई इंसिडेंट हुआ उसमें कैप्चर हो जाता है, बट वो सब होता बाद में है, मतलब पूरा इंसिडेंट हो जाएगा उसके बाद। तो उसका कोई सोल्यूशन है? बिल्कुल, उसका मैं आपको ऐसा सोल्यूशन देने वाला हूँ। आपके व्यूअर्स जो होंगे उन व्यूअर्स के लिए ये जो प्रोडक्ट हम दिखाने वाले हैं, पहली बार आपके चैनल्स पे हम दिखा रहे हैं। ये हमारा खुद का मैन्युफैक्चरिंग किया हुआ प्रोडक्ट से। ये वो चीजें जो आपके वहाँ पे घटना, अप्रिय घटना होने वाली है, उसको होने से पहले ही आपको इन्फॉर्म कर देगी। और आप जब इसको देखेंगे तो आपको लगेगा कि रियल में बहुत ही इफेक्टिव चीज है। आज हर घर के लिए लगाना, हर ऑफिस के लिए लगाना, हर बंदा इसको लगाना चाहता है। आज हमारे पास डेली के हजारों कॉल्स आते हैं इसके लिए। मैं आपको दिखाता हूँ ये अनबॉक्सिंग करके। आप देख सकते हैं किस टाइप के यहाँ पे आपको सिक्योरिटी प्रोडक्ट मिलने वाले हैं। तो सर आप इनके बारे में थोड़ा डिटेल में बताइएगा। देखिएगा ये जो प्रोडक्ट है ये आपके जहाँ वेयर हाउस, ऑफिस, घर, वहाँ पे किसी भी जगह लग जाएगा। इसका 5 से 6 घंटे का बैटरी बैकअप रहता है, ठीक है। अब इसके अंदर सबसे बड़ी चीज चार्जिंग की फैसिलिटी होती है। ये यूनिक प्रोडक्ट है, पूरा यूनिक प्रोडक्ट है। अब देखिएगा आप इसका गैजेट्स के अंदर देखिएगा, ये जो इसका ये दे रखा है इस वाले में, ये आपके डोर और वहां पे लग जाएगा। जैसे विंडोज को कोई खोलेगा, ये अलार्म का जो सायरन है, ये सायरन बजने लगेगा इसका, इस टाइप का सायरन। इस टाइप, मतलब कोई भी आपकी बिना परमिशन के अगर अंदर एंटर करता है तो उसके लिए सबसे बेस्ट है। मैं इसका आपको लाइव डेमो भी दिखाऊंगा कि कैसे आप कर सकते हैं। नेक्स्ट उसके बाद ये प्रोडक्ट के अंदर जो आता है वो वाला ये रहता है। अब कई बार क्या होता है कि अगर ये जहां आपने लगाया है इसके आगे से अगर कोई भी बंदा, ये पूरा स्कैनर है, कोई भी पर्सन यहाँ से गुजरता है तो भी ये आपको अलार्म इंफॉर्मेशन देगा, राइट? ठीक है। देखिए ये वाला जो सेंसर्स है, ये वाला जो धुआं वगैरह उठता है, हल्का सा भी थोड़ी सी भी आग लगी तो ये पूरा सेंसर इसको कनेक्ट करेगा। अब इसका सबसे बड़ा फायदा, ये जो सारी चीजें ये आपके मोबाइल कंट्रोलिंग रहेगी। मतलब अगर कोई भी ऐसा घटना वगैरह कुछ भी होती है तो उसका बेकायदा आपको कॉल आएगा आपके मोबाइल, और मोबाइल पे SMS भी आएगा। दोनों चीज आएगा। सर टाइमिंग क्या होगी, मतलब कितने सेकंड? विद इन सेकंड आपको पास आएगा। और मतलब जो सीसीटीवी में बहुत बड़ी यही इशू है, क्योंकि फिर पूरा इंसिडेंट हो जाता है तब और उस चीज को देखने से फायदा ये वाली चीज लॉस हो चुका है, ये लॉस को पूरा बचाने के लिए होता है। आप जैसे अगर मान लीजिए आज अपन ने कोई छोटा ऑफिस भी खोल रखा है तो उस ऑफिस में आज अगर कोई लैपटॉप भी जल गया, कंप्यूटर भी जल गया, तो छोटी सी कोई भी घटना बहुत बड़ी रिस्क को इससे बचाया जा सकता है। जी तो बहुत ही अच्छी किट है। ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ अपने बिजनेस के लिए सोचना है, घर के लिए भी बहुत ही अच्छी चीज है। क्योंकि आजकल जनरली क्या होता है, घर में कोई नहीं रहता, सारे वर्किंग होते हैं, घर खाली छोड़ के चले जाते हैं, तो उससे उनको पता चल जाएगा क्योंकि घर में कोई भी अगर प्री इशू होता है या कोई भी प्रॉब्लम, तो बहुत ही अच्छी चीजें हैं। और इसे आप फोन से कनेक्ट कर सकते हैं, जैसा सर ने बताया, SMS आ जाएगा आपको, कॉल भी आएगी, दोनों चीजें। तो सर कैसे फोन से कनेक्ट? आइए मैं आपको पूरा जो हमारा पर्सन है, जो टेक्निकल पर्सन है, वो आपको सारा दिखाएंगे केवल लाइव। आप इस वीडियो को कंटिन्यू करते रहिएगा। रीजन है कि आपके चैनल्स को मैंने पहले भी देखा है, ये इस टाइप की जो वीडियो होती है व्यूअर्स के लिए बहुत ही प्रॉफिटेबल और बहुत यूजफुल हो गया। अगर कोई इसका
अगर बिजनेस भी करना चाहे तो बिजनेस भी कर सकता है और हमारी फ्रेंचाइजीज भी ले सकता है। उस फ्रेंचाइजीज के अलावा किसी को सिंगल पीस भी मंगाना तो भी वो घर बैठे मंगा। तो सिंगल पीस भी मंगा सकते हैं सर। ऑर्डर कैसे करेंगे, मतलब अगर सिंगल पीस अगर हमने ऑर्डर करना जी, और उसके लिए हम आपको हमारे कस्टमर केयर नंबर देते हैं, आप वहाँ कांटेक्ट करिए, वो पूरा डिटेल्स आपको बताएंगे, पूरा डिटेल्स बता दें। और सर अगर जैसे डीलिंग वगैरह होता है फ्रेंचाइजी जैसे अभी आपने बताया तो उसका कोई चार्ज वगैरह? देखिए हम लोग सबसे बड़ी चीज हमारा खुद का ब्रांड है, हम लोग फ्रेंचाइजीज का कोई चार्ज नहीं था, बहुत ही लो इन्वेस्टमेंट से इसको स्टार्ट करते हैं, 5 पीस 10 पीस लेके भी अपना काम। जी बिल्कुल। तो ये तो बिजनेस चलने ही वाला है क्योंकि आगे के टाइम में हर कोई सेफ्टी को ज्यादा सपोर्ट करता है, सिक्योरिटी उसे ज्यादा चाहिए। तो इस चीज का अगर आप बिजनेस करते हैं तो बहुत ही प्रॉफिटेबल होने वाला है। व्हाट्सएप पे आपको सारी डिटेल्स मिल ही जाएंगी, कैटलॉग्स वगैरह और कस्टमर केयर नंबर। सर कस्टमर केयर में मतलब टाइमिंग इशू कोई 9 to 7 o'clock एनी टाइम हमारा कस्टमर केयर रहता है, आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। सिंगल पीस मंगाना है वो भी मंगा सकते हैं। तो जो व्यूअर्स की मेरे साथ प्रॉब्लम रहती थी कि भाई अभी तक सर जो मैं वीडियोस बनाती थी तो बल्क में मंगाना होता था, रिटेलर्स के लिए नहीं होता था, तो ये बहुत ही अच्छी चीज है कि आप 1 पीस भी अपने घर मंगा सकते हैं। बल्क में मंगाना चाहते हैं वो भी मंगा सकते हैं। आइए मैम आपको इसका पूरा डेमोंस्ट्रेशन पूरा हम टेस्ट कर लेते हैं कि किस तरीके से वर्किंग करते हैं। तो चलिए अब दिखाती हूँ कि ये कैसे सिक्योरिटी के जो भी इक्विपमेंट है कैसे वर्क करेंगे। मेरे हाथ में रिमोट है, मैं इसे लॉक कर देती हूँ। अभी इस तरीके से लॉक हो गया है, ये सिस्टम यहाँ पे अटैच है, आपको दिखाई दे रहा होगा, और डोर पे इस टाइप से लगा हुआ है, ठीक है, जो आपको दिखाई दे रहा है। अब मैं इसे डोर को ओपन करूंगी और आपको पता चल जाएगा वो कैसे वर्क कर रहा है। तो जैसे ये जैसे मैंने डोर ओपन किया था आपको सुनाई दिया था, बहुत ही तेज इसका साउंड था, बहुत ही जल्दी इसका अलार्म बजा, और इसी टाइप से हैंड टू हैंड मेरे फोन पे ये मैसेज भी आ गया, आप देख सकते हैं ये रहा। तो विद इन सेकेंड्स आपको यहाँ पे मैसेज भी मिल जाता है, अलार्म भी बज जाता है, और अभी सेकेंड्स में ही अब इस पे कॉल भी आ जाएगी जिससे पता चल जाएगा कि जो भी कुछ इंसिडेंट हुआ, देखिए कॉल भी आ गया सिक्योरिटी अलर्ट से, ठीक है। तो ये पूरा मैंने आपको वर्किंग दिखा दिया, डेमो दिखा दिया किस तरीके से वर्क करता है। बहुत ही नॉर्मल इसकी वर्किंग है, बहुत ही इजीली आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं, और वर्किंग पूरा डेमो के साथ मैंने आपको दिखाया है। अलार्म के आपने साउंड चेक कर लिया, बहुत ही तेज है जो दूर तक आपके जाने वाले। तो जैसे अभी मैंने आपको एक डेमो दिखाई दिया है डोर और विंडो का, अब आपको दिखाई दे रहा है सामने ये मोशन सेंसर है। जैसे ही मैं इसके आगे जाऊंगी, क्योंकि मोशन डिटेक्ट करता है, सपोज कोई डोर से नहीं आया, किसी और रास्ते से आपके घर में एंटर करता है, तो आपको मोशन डिटेक्ट हो जाएगा जैसे ही वो आपके सामने आएगा। चलिए अब इसका मैं वर्किंग दिखा देती हूँ। ये लॉक हो चुका है, अब देखते हैं। जैसे ही मैंने इसे डिटेक्ट किया, फटाफट से अलार्म जो इसका बहुत तेज ऑन हो गया था, और उसी के साथ साथ आपको फोन पे मैसेज भी मिल जाता है, और अभी विद इन सेकेंड्स इसमें आपको कॉल भी आ जाएगी, जैसा कि हमने स्टार्टिंग में ही बताया था किस टाइप से वर्क करता है। देखिए आप इसमें विद इन सेकेंड्स कॉल भी आ गया है, तो अगर कोई मैसेज रिप्लाई नहीं कर सकता तो कॉल आ जाएगा, कॉल से उसे पता चल जाएगा कि किस टाइप के इंसिडेंट होने वाले हैं। तो जैसे अभी हमने पूरा देख लिया कि कैसे ये सारा वर्क करता है, डेमो मैंने आपको दिखाई दिया है, किसी इंजीनियरिंग की आपको जरूरत नहीं है, आप खुद ही घर में सेटअप कर ही सकते हैं, बहुत ही इजी था। अब हम जानते हैं कि सर कैसे इसे घर मंगा सकते हैं, ऑर्डर कैसे कर सकते हैं, पेमेंट वगैरह भी जरूर बताइए। जी बिल्कुल मैम, आपने जैसा देखा होगा अभी कि हमारा पूरा टेक्निकल जो बंदे ने आपको बताया था, किस तरह आपको देख के पूरा मजा आ गया होगा कि इस तरह का टेक्निकल बहुत ही अच्छा लगा, कि अपने घर की सेफ्टी के लिए बहुत बेटर है। जी, तो आप जो ऑर्डर करना चाहे एक पीस भी ऑर्डर कर सकते हैं, दूसरी आपको केवल इसका नॉमिनल कोरियर चार्ज पहले पे करना है, और कैश ऑन डिलीवरी जब आपके पास प्रोडक्ट आएगा तब आपको उसका पेमेंट। तो यही एक बहुत ही अच्छा पॉइंट है कि आपको सिर्फ कुरियर चार्जेस देना है, घर बैठे प्रोडक्ट मिल जाएगा, उसके बाद आप पेमेंट कर दीजिए। तो बहुत ही अच्छी चीज है। सर गारंटी वगैरह इसमें? जी मैम, वारंटी के लिए किसी भी कस्टमर्स को टेंशन लेने की जरूरत नहीं, हमारी कंपनी की 1 ईयर की वारंटी रहेगी। किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है आप हमारे वेयर हाउस भेज सकते हैं, और वेयर हाउस में पूरा टेस्टिंग होगी, आपको दोबारा उसको सोल्यूशन मिल जाएगा। ओके, तो आपको सोल्यूशन मिल रहा है घर बैठे, सेफ्टी प्रोडक्ट्स आप अपने घर बैठे मंगा सकते हैं, सिंगल पीस मंगा सकते हैं, बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं। जैसा सर ने बताया सर 5 या 10 पीस, हाँ 5 पीस 10 पीस लेके भी ऑर्डर कर सकते हैं। और फ्रेंचाइजी कुछ है ही नहीं, जीरो है, सिर्फ प्रोडक्ट मंगाइए, डील कीजिए, बहुत अच्छा बिजनेस स्टार्टअप कीजिए, और बहुत ही प्रॉफिटेबल बिजनेस है। बाकी कुछ भी आपको डिटेल में जानना है तो मैंने आपको स्क्रीन पे इनका कस्टमर केयर नंबर प्रोवाइड किया, आप इनसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि आपने देखा होगा वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अच्छी थी, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, और इसी तरीके की वीडियो के लिए हमारे साथ हमेशा कनेक्ट रहिए। थैंक यू सो मच।